नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 11, यू हैव टू फाइंड द सम ऑफ दीज एंगल्स. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 एंगल्स आर गिवन टू यू. दिस इज द डायग्राम, ठीक है, व्हिच इज गिवन टू यू. सो यू हैव टू फाइंड पी प्लस क्यू, यू हैव टू फाइंड द सम ऑफ दिस ऑल एंगल्स. ओके, सो अल्टीमेटली यू हैव टू फाइंड पी प्लस क्यू प्लस आर प्लस एस प्लस टी प्लस यू प्लस वी प्लस डब्ल्यू. हाउ विल डू दिस? अगेन इट्स वेरी सिंपल. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल, as I have told you in the case of triangle, that the exterior angle is equal to the sum of its opposite interior angles. Okay, so the same property we'll use in this question also. Bahut simple hai aapke liye sawal. Suppose if I see this, okay, if I see this triangle, this will be the exterior angle. Okay, as far as this triangle is concerned, agar main is triangle ko dekhu beta, तो ये क्या हो जाएगा उसका एक्सटीरियर एंगल, ठीक है, या ये इसका एक्सटीरियर एंगल भी आएगा, ठीक है. तो आप किसी को भी ले सकते हैं. अल्टीमेटली ये जो बीच में क्या बन रहा है, एक रेक्टेंगल बन रहा है या एक क्वाड्रिलेटरल बन रहा है, इसके चारों एक्सटीरियर एंगल्स आपको आपके पास होंगे. और फिर हमारे पास एक प्रॉपर्टी है बेटा, दैट सम ऑफ ऑल एक्सटीरियर एंगल्स ऑफ अ पॉलीगन. पॉलीगन मतलब कोई सा भी फिगर हो सकता है जिसमें तीन से ज्यादा साइड्स हो या मिनिमम तीन हो. ट्राइंगल इज अ पॉलीगन, रेक्टेंगल इज अ पॉलीगन, ट्रैपीजियम इज अ पॉलीगन, ओके, हेक्सागन, पेंटागन, ऑल आर पॉलीगन्स. सो ये प्रॉपर्टी विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आपको एक प्रॉपर्टी आती है तो मेरे क्वेश्चन इज वेरी इजी. प्रॉपर्टी इज व्हाट? दैट सम ऑफ ऑल एक्सटीरियर एंगल्स ऑफ अ पॉलीगन इज इक्वल टू 360 डिग्री. सो व्हाट आई विल डू, आई विल फाइंड द एक्सटीरियर एंगल्स. This will be what? R plus S. ठीक है, and this will be what? Okay. Liquid. Okay. This will be P plus Q. This will be P plus Q. Okay. Why this will be P plus Q? Because this is the exterior angle for this triangle. Okay. अच्छा, similarly this will be V plus W. Okay. Similarly, this will be T plus U, and similarly this will be R plus S. So now you have to use this property, that sum of all exterior angles. So this diagram I can make like this. Okay, this diagram ko main yahan par aise bana sakta hu. I'm only drawing the rectangle wala part or quadrilateral wala part. Okay. Okay, and its exterior angles are given to me. Okay, suppose this is one of the exterior angle, then this is another exterior angle, then this is, and finally this. Okay, so this is, if this is R plus S, this will be T plus U, this will be V plus W, and this will be P plus Q. And if I'll add all these things, I'll get one 360 degree will be my answer. Very simple. So my answer is 360 degree. Clear? But you should know this property, okay? But it's a subjective exam, you have to write this also, the property also. Okay? Chalo, let's move on to next question. So the answer is 360 degree, okay? Chalo. Okay, now we have it is a question from profit and loss. So we have Hari Ram. He has purchased 25 kg of wheat at the rate of 4 rupees per kg and 35 kg of wheat at the rupees of 450. Suppose, ठीक है, चलो इसको देख लेते हैं. So suppose ये एक बड़ा सा पाउच है जिसपे, ये एक बड़ा सा पैकेट है जो 25 kg का है, वीट, इसमें वीट है, ठीक है, और ये उसने किस रेट से खरीदा, ये इसको 4 रुपीज़ पर केजी पड़ा, ठीक है. दूसरा जो पैकेट है वो बड़ा सा है, ठीक है, वो 35 केजी का है, और ये इसको कितने का पड़ा, ये इसको पड़ा 4.50 पर केजी. ये कितने का पड़ा, मतलब ये सीपी है बेटा, सीपी इज इक्वल टू 4 रुपीज़ पर केजी, और इस केस में सीपी
is equal to 4.50 per kg. Now let's find Cp of 25 kg, ठीक है? तो Cp of 25 kg, 1 kg is 4 rupees, 25 kg will be 100 rupees, very simple, ठीक है? 25 into 4, here Cp of 35 kg will be is equal to 35 into 4.50, let's calculate कितना आता है, 35 into 45 करके देख लेते हैं, फिर पॉइंट लगा लेंगे, 5 5 25, कैरी 2, 5 3 15, प्लस 2 17, इंटू 4 5 20, कैरी 2, 4 3 12, 14, दिस विल कम 5 7, दिस विल बी 5, ओके, सो दिस विल बी 157.5, दिस विल बी 157.5, ओके, तो यहाँ पर Cp of 35 kg कितना आ गया, 175.5, ओके, नाउ He sold the mixture. अच्छा, इन दोनों को ऐड कर लेते हैं. Let's add इन दोनों पैकेट्स को, हम लोग वीट के पैकेट्स को हम लोग ऐड कर लेते हैं. तो कितना kg हो जाएगा मेरे पास बेटा? I will have now 25 plus 35 will be how much? I'll have 60 kg. तो Cp of 60 kg will be how much? Cp of 60 kg will be is equal to how much? This will be 257.5 rupees. Okay? Now, he sold the mixture at rupees 4.50 per kg. So, he sold means SP. SP of 1 kg. 1 kg. How much? 4.50 rupees. But you have to remember one thing. This is very important. You have to remember one thing. Agar ye 60 kg hai, toh isko bhi 60 kg aapko banana hai. Theek hai? Jab quantity same hogi, tabhi hum isko CP aur SP manenge. तो अभी हम इसको सी पी एस पी डायरेक्टली मान के सॉल्व नहीं कर सकते. हैव टू कैलकुलेट एस पी ऑफ 60 के जी ना. तो एस पी ऑफ 60 के जी कितने का आएगा? सेलिंग प्राइस ऑफ 60 के जी, हमें सी पी तो दिया है 60 के जी का, सेलिंग प्राइस कितना आएगा? वेरी इजी, लेट्स मल्टीप्लाई इट ना. 60 इंटू, अच्छा लेट्स डू 45 इंटू 6, 6 5 30, कैरी 3, 6 4 24, एंड इट विल कम 27, ओके, and it will come 270 rupees. So now this is important. Now ठीक है, अब आपको पता चला कि ये जो 257.5 rupees है, ये तो CP है 60 kg का, और 60 kg का जो SP है that is 270 rupees. तो SP ज़्यादा है, as we know that SP is greater than CP, so there will be profit. और वो प्रॉफिट कितना आ जाएगा? दैट प्रॉफिट विल बी इज इक्वल टू एस पी माइनस सी पी, ओके, एंड दैट प्रॉफिट विल बी इज इक्वल टू एस पी इज हाउ मच? 270, इट विल बी 270 माइनस 257.5, एंड इट विल बी हाउ मच? 12.5 रुपीज, दिस विल बी द प्रॉफिट. ठीक है, क्लियर, ओके, एक बार फिर से रिपीट कर लूँ. 25 केजी वेट मुझे 4 रुपीज़ पर केजी के हिसाब से मैंने ख़रीदा, ठीक है, ये गिवन था 35 केजी 4.50 पर केजी के हिसाब से, ठीक है. तो टोटल 35 केजी और 25 केजी का मैंने सीपी निकाला, दोनों को मिक्स किया, 60 केजी हो गया. 60 केजी का सीपी कितना होगा? 100 रुपीज़, और 157.5 रुपीज़ को आई एडेड, मैंने इसको ऐड किया, तो मुझे कितना मिला? मुझे सीपी ऑफ 60 केजी मिला 257.5. उसके बाद एसपी ऑफ 1 केजी भी मुझे दिया था क्वेश्चन में, इट वॉज 4.50. अच्छा, अगर आप RMC का क्वेश्चन पेपर रिफर करेंगे बेटा, तो इंग्लिश में, क्योंकि उसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों में क्वेश्चन आते हैं, इंग्लिश में दे हैव गिवन 4.50 और हिंदी में दे हैव गिवन 4.25, ठीक है, रुपीज. तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा हिंदी और इंग्लिश में इन्होंने अलग अलग वैल्यूज दी है. आप 4.25 लेके भी कर सकते हो, लॉस आएगा, दैट ऑल्सो यू कैन कैलकुलेट, इट्स वेरी इजी, ठीक है, उसमें लॉस आ रहा है, आप देख लेना एक बार कैलकुलेट करके, ठीक है. लेकिन थोड़ा सा इसमें डाउट है, डाउटफुल केस है ये क्वेश्चन, क्योंकि इसमें वैल्यूज अलग अलग दी हैं, तो दिस, ठीक है, इसको याद रखना. सो द आंसर इज 12.5 अकॉर्डिंग टू दिस वैल्यू, 4.50 पर के जी, ओके, एस पी. चलो लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन इज फाइंड द लार्जेस्ट 4-डिजिट नंबर विच इज एग्जैक्टली डिविजिबल बाई 86. बहुत ईजी क्वेश्चन है बेटा, ठीक है, इसमें तो बहुत आसान है, इसको फटाफट से करते हैं. इस क्वेश्चन में क्या है, आप पहले लार्जेस्ट 4-डिजिट नंबर देख लो क्या होता है. लार्जेस्ट 4-डिजिट नंबर क्या होता है? 4-डिजिट नंबर होता है आपका
9, 9, 9, 9, अब ये तो exactly divisible नहीं होगा ना, तो divide करके देख लेते हैं, जितना remainder आएगा उसको हम इससे subtract कर लेंगे, that will be our answer, 9, 9, 9, 9, ना, 86 ones are 56, तो यहाँ पर कितना remainder, 3, 1, 139, again 86 ones are 86, how much, 3, 5, 3, 9, and then 86, I think 6 times, 86 is 48, ना, हाँ, 6 times, it will come, 6, 6, 36 का 6, carry 3, 86 is 48, 48, 49, 50, 51, 516, so the remainder is 23, सोचो अगर ये remainder नहीं होता, अगर मैं remainder से minus कर लूँ, तो ये completely divisible हो जाता बस, तो number क्या होगा, your number will be 9, 9, 9, 9, minus this remainder, 23, and your answer will be 9, 9, 7, 6. Now, if you solve this, you will get 9976. This is your answer. Very easy. So, ऐसे भी questions बेटा RMC में आते हैं. Now, you will do that questions in few seconds only. ठीक है? 5 marks का है. The next question is, you have to find the additive inverse. अब ये additive inverse क्या होता है? पहले ही देख लो. बहुत बच्चों ने question गलत किया है और किया ही नहीं है, क्योंकि इनको पता ही नहीं additive inverse क्या होता है. But it's very easy. ठीक? Additive inverse क्या होता है? अच्छा, question में लिख लेता हूँ पूरा. You have to find the additive inverse of आपको ऐसा दिया है ब्रैकेट में 1/6 प्लस 4/9 माइनस 2/7, इसका आपको एडिटिव इनवर्स निकालना है. ठीक है, पहले एडिटिव इनवर्स क्या होता है मैं आपको बता दूं. अच्छा, सबसे पहले हम लोग एडिटिव इनवर्स से पहले हम लोग पढ़ेंगे एडिटिव आइडेंटिटी. एडिटिव, ठीक है, आइडेंटिटी बहुत इजी बेटा, इट्स वेरी सिंपल. अच्छा, आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी का मतलब है आप किसी नंबर से, सपोज कोई नंबर अगर x है, आप इसमें क्या ऐड करोगे कि x ही आ जाए ना. एडिटिव आइडेंटिटी क्या होती है, एडिटिव मतलब आप ऐड करना है, आप x में क्या ऐड करोगे ताकि उसकी आइडेंटिटी चेंज ना हो, मतलब जो x है वही आंसर आ जाए. तो आप x में क्या ऐड करोगे, यू लेट जीरो, तो जीरो क्या हो गया, एडिटिव आइडेंटिटी. तो किसी भी नंबर पे अगर हम जीरो ऐड कर लें तो वही नंबर आ जाएगा. तो जीरो क्या होता है बेटा, एडिटिव आइडेंटिटी याद रखना. ठीक है, जीरो क्या होता है, एडिटिव आइडेंटिटी. अब एडिटिव इनवर्स क्या होता है, अब एडिटिव इनवर्स क्या होता है, एडिटिव इनवर्स, एडिटिव इनवर्स होता है कि आप किसी भी नंबर पे, सपोज एक्स में आप ऐसा क्या ऐड करोगे, क्योंकि बेटा एडिटिव पढ़ रहे हैं तो आपको ऐड ही करना है, एक्स में आप ऐसा क्या नंबर ऐड करोगे ताकि आपकी एडिटिव आइडेंटिटी आ जाए, ताकि आपकी एडिटिव आइडेंटिटी आ जाए, और मतलब जीरो आ जाए. तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि आप एक्स में ऐसा क्या चीज़ ऐड करोगे ताकि आंसर जीरो आ जाए. वेरी सिंपल, इसमें आप क्या ऐड करोगे, इसमें आप क्या ऐड करोगे, माइनस एक्स ना, ना. तो इसको आप कुछ भी और वेरिएबल मान सकते हो, सपोज इसको आपने जेड मान लिया, तो जेड की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो माइनस एक्स, दैट विल बी माइनस एक्स. तो किसी भी नंबर का एडिटिव इनवर्स उसका माइनस साइन लगा दो बस उस पर. ठीक है, इसका मतलब 5 का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, मतलब मैं 5 में क्या ऐड करूं कि 0 आ जाए, 5 में मैं क्या ऐड करूं, माइनस 5 ऐड करूंगा तभी तो 0 आएगा, तो माइनस 5 क्या हो गया, एडिटिव इनवर्स. तो अभी क्वेश्चन कितना इजी हो गया आप लोगों के लिए, आप इस नंबर पे क्या ऐड करोगे ताकि आपका आंसर 0 आ जाए. ठीक है, चलो इस क्वेश्चन को करते हैं ना, आप चाहो तो पहले इसका यू कैन फाइंड इट, आप इसका एलसीएम निकाल सकते हो. ठीक है, एलसीएम निकाल के इसको सॉल्व कर सकते हो ऐसे, 1/6 प्लस 4/9 माइनस 2/7. ठीक है, अच्छा एलसीएम, ओके एलसीएम विल बी 126. ओके, सो 6 हाउ मेनी टाइम्स, 21 टाइम्स, प्लस 9 हाउ मेनी टाइम्स, 9, ओके 14 टाइम्स ना, 9 14 से करके देख लो, यू विल गेट 126. ठीक, ओके, सो 14 4 जा 56 विल कम. ओके, 14 4 is 56 will come minus 7 how many times, करके देख लीजिए, 7 1 is 7 and I'll get 56, then 7 8 is, so 18 times 18 to the 36, so how much I will get,
If you'll solve this, 21 plus 56 will be 5, 6, 7, 76. 76? Nee, 77. So 77 minus 36 upon 126 will be equal to, this I'll get 41 upon 126. ना अभी क्वेश्चन बहुत इजी हो गया है, हमने सिर्फ इसको थोड़ा सा सॉल्व किया है, तो आप ही बताओ 41 अपॉन 126 में मैं क्या जोड़ूं, मैं ऐसा क्या ऐड करूं कि मेरा आंसर जीरो आ जाए, क्या ऐड करूं, क्या ऐड करोगे आप, व्हाट यू विल ऐड बेटा, इसी का माइनस, यू विल ऐड माइनस 41 अपॉन 126, दैट इज योर आंसर, ठीक है. तो व्हाट इज द एडिटिव इनवर्स, माइनस 41 अपॉन 126 विल बी योर आंसर, ठीक है. ओके, वेरी सिंपल, अब तो समझ में आया आपको थोड़ा सा ये कंसेप्ट, आप इसे नोट कर लेना, ठीक है, एडिटिव आइडेंटिटी और एडिटिव इनवर्स क्या होता है. ओके बेटा, चलिए लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट. अगला क्वेश्चन क्या है, अच्छा दिस इज क्वेश्चन नंबर 15, अच्छा दिस इज क्वेश्चन नंबर 15, टू क्वेश्चन में टू मिसिंग है, टू पैरेलल साइड्स ऑफ अ ट्रेपेज़ियम आर इन द रेशियो 7:11 और उन दोनों के बीच की डिस्टेंस दी है. अच्छा तो यू शुड नो द फॉर्मूला ऑफ ट्रेपेज़ियम बेटा, ठीक है, देन यू हैव टू फाइंड द लेंथ ऑफ द पैरेलल साइड्स, यू शुड नो इट्स एरिया, एरिया भी दिया है, एरिया ऑफ ट्रेपेज़ियम, इट्स वेरी इजी, आपको अगर फॉर्मूला आता है, एरिया ऑफ ट्रेपेज़ियम इज नथिंग बट हाफ इन टू सम ऑफ पैरेलल साइड्स इन टू डिस्टेंस बिटवीन देम. ना ट्रेपेज़ियम में दो साइड्स पैरेलल होती हैं लेकिन सेम नहीं होती, सपोज ये एक साइड है, ये एक साइड है, दोनों पैरेलल हैं बट दे आर नॉट सेम ना, और इनके एंड पॉइंट्स को आप जोड़ दोगे तो यू गेट दिस इज नथिंग बट अ ट्रेपेज़ियम, और इन दोनों पैरेलल साइड्स के बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस विल बी हाइट, इसको आप हाइट मान लो, ये L1 एक पैरेलल साइड से हो गए पैरेलल साइड, ये L2 एक पैरेलल साइड, दिस इज द फॉर्मूला. अच्छा लेकिन ना दिस यू हैव टू रिमेंबर, रेशियो की कंसेप्ट में हम लोग रेशियो बाद में पढ़ेंगे, कभी भी रेशियो देगा तो उसको वैल्यू की तरह यूज करने के लिए यू हैव टू टेक कॉमन मल्टीपल, ठीक है. तो मैं आपको मैं ऐसे लिखता हूँ, लेट द कॉमन मल्टीपल बेटा, इसको रेशियो इन प्रोपोर्शन में हम लोग इन डिटेल पढ़ने वाले हैं, ठीक है. सो लेट द कॉमन मल्टीपल बी एक्स, आप अभी सिर्फ इतना देख लो, कॉमन मल्टीपल तो मैं एक साइड को L1 बोलता हूँ, तो L1 कितना जाएगा, अच्छा L1:L2, दोनों पैरेलल साइड्स का मुझे क्या दिया है, रेशियो दिया है, कितना दिया है 7:11, तो मेरी L1 कितनी जाएगी बेटा साइड 7x, हम लोग सीधा वैल्यू से कंपेयर कर सकते हैं, L2 कितना जाएगा 11x, ठीक है, और इन दोनों की जो डिस्टेंस दी है, ओके इन दोनों की जो डिस्टेंस दी है, ओके हाइट इज गिवन टू मी, हाउ मच हाइट इज गिवन टू मी 17 सेंटीमीटर, एरिया इज गिवन टू मी हाउ मच 306 सेंटीमीटर स्क्वायर, बस वैल्यूज पुट करनी है, तो ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, एरिया की जगह क्या रखूंगा 306 इज इक्वल टू हाफ इंटू L1 प्लस L2, L1 कितना है 7x प्लस L2 कितना है 11x इंटू हाइट कितनी है 17, यू हैव टू सॉल्व दिस, ठीक है, तो यहाँ से इसको सॉल्व करना है, ठीक है, तो यहाँ से x आ जाएगा एंड देन L1 और L2 आ जाएगा, तो ये जाएगा, ठीक है, दिस विल बी 306 इंटू 2 इज इक्वल टू 7x प्लस 11x विल बी 18x, 18x इंटू 17 ना, सो ओके, सो x will be is equal to 306 into 2 upon 18 into 17, ठीक है, this will be 2, 9 times, 3 से काटता हूँ 3, 10s are 30, 3 2s are, and 3, 3s are, फिर से 3 से काटता हूँ 3, 3s are 9, okay, and 3, 4s are 12, 34 and 17, 2s are 34. So x की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, x की वैल्यू आ गई 2. सी अभी अभी क्वेश्चन कितना सिंपल हो गया, x 2 आ गया तो आपको L1 और L2 तो फाइंड करना है, तो L1 कितना रहेगा, आपको क्या फाइंड करना है, फाइंड द लेंथ ऑफ द पैरेलल साइड्स, इनकी लेंथ कितनी है, तो दिस विल बी 7 into 2, हाउ मच 14 सेंटीमीटर, दिस विल 11 into 2 22 सेंटीमीटर, ठीक है, ये कॉमन मल्टीपल लेना इज वेरी इंपॉर्टेंट, जो हमने x लिया है, और हर क्वेश्चन में, हर रेशियो के क्वेश्चन में बेटा, जब भी हम कॉमन मल्टीपल x लेंगे तो हमें उसी x को फाइंड करना पड़ता है, ठीक है, और वो क्वेश्चन में देता है, जैसे इस क्वेश्चन में आपको एरिया ऑफ ट्रेपेज़ियम दिया था,
ठीक है, तो अगेन इट्स वेरी सिंपल, बाकी तो कैलकुलेशन है, और इस रेशियो के कंसेप्ट को, कॉमन मल्टीपल वाले कंसेप्ट को हम इन डिटेल बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इट्स वेरी सिंपल, अगेन 5 मार्क्स। चलो लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, वेरी इजी बट अगेन बेस्ड ऑन यूनिटरी मेथड, ठीक है। अ ट्री 12 मीटर हाई कास्ट्स अ शैडो, दिस इज शैडो बेटा, स्पेलिंग इज रॉन्ग, शैडो कास्ट अ शैडो ऑफ लेंथ 8 मीटर, व्हाट इज द हाइट ऑफ द ट्री हूज शैडो इज 6 मीटर। बहुत इजी है, लैंग्वेज को समझना इज वेरी इंपॉर्टेंट। मैं इसे लिखूंगा बाय यूजिंग यूनिटरी मेथड, बाय यूजिंग यूनिटरी मेथड, वेरी सिंपल। कैसे करूंगा मैं, आपको क्या निकालना है, यू हैव टू फाइंड द हाइट ऑफ द ट्री। जो भी निकालते हैं बेटा यूनिटरी मेथड में उसको हम राइट साइड में लिखते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, यहाँ पर मैं लिखूंगा लेंथ ऑफ शैडो, लेफ्ट साइड में मैं लिखूंगा लेंथ ऑफ शैडो और राइट साइड में मैं क्या लिखूंगा, हाइट, क्योंकि वही मुझे कैलकुलेट करना है हाइट ऑफ द ट्री, ठीक है। अच्छा, पहली कंडीशन में मुझे क्या दिया है, पहली कंडीशन मुझे दिया है कि 8 मीटर की शैडो पड़ रही है जब ट्री की लेंथ 12 मीटर है ना, और पूछ क्या रहा है मुझसे, अगर 6 मीटर की शैडो पड़ेगी तो ट्री की लेंथ क्या होगी ना। वेरी सिंपल, अब आप ही खुद ही सोचो बेटा, अगर 8 मीटर की शैडो थी तब तो 12 मीटर का 12 मीटर का पेड़ था, और जब अब शैडो छोटी हो गई तो पेड़ भी छोटा होगा, तो व्हाट विल कम हियर, लेस। दिस इज व्हाट इंपॉर्टेंट बेटा, ये कंपैरिजन इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। 8 मीटर की शैडो में जो हाइट ऑफ द ट्री थी वो 12 मीटर थी, अब 6 मीटर हो चुकी है शैडो, तो लेंथ जरूर कम होगी। तो जब लेस आता है बेटा, तो मेरा फॉर्मूला क्या बनता है, लेस बाई मोर इंटू इंडिविजुअल वैल्यू, ठीक है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, बस वैल्यूज रखनी है हमें, लेस क्या है 6 अपॉन 8 इंटू इंडिविजुअल वैल्यूज 12 मीटर्स, आंसर विल कम इन मीटर्स, 4 2s are 4, 3s are 2, 3s are 3, 3s are 9 meters your answer. Very simple. Okay, question number 17. Okay, when the number 105 is increased in the ratio 5:7, then the new number. ठीक है, तो again very easy, बहुत जल्दी जा गए सवाल बेटा, बहुत आसान है, ठीक है। आप अच्छे से देखना, आपको दो numbers का n1:n2 का आपको ratio दिया है 5:7, आपसे कह रहा है कोई नंबर इस रेशियो में बढ़ रहा है, तो जो पहला नंबर है n1 वो आपको दिया है कितना है 105 है ना, जो n2 है दैट यू हैव टू कैलकुलेट, और एक किस रेशियो में बढ़ रहा है 5:7 के रेशियो में ना, तो आपने एक चीज ध्यान रखना है, तो n1 कितना हो जाएगा बेटा, कॉमन मल्टीपल लेके यू हैव टू टेक लेट कॉमन मल्टीपल बी x, कॉमन मल्टीपल x लोगे तो n1 कितना हो जाएगा 5x, और n2 नंबर कितना हो जाएगा 7x, मुझे यही कैलकुलेट करना है। अच्छा, अगर मैं n1 को इक्वेट करूं, सो आई विल गेट 5x इज इक्वल टू 105, फ्रॉम हियर आई विल गेट x विल बी हाउ मच 31, बस यहां से n2 कैलकुलेट हो जाएगा, सो n2 विल बी इक्वल टू 7x, 7 into 31, सो दिस विल बी हाउ मच 7 into 7, 7 3s are 21, 207, 17 is your answer. Simple, you have to take common multiple. Okay, the next question is, अच्छा दिस वन इज इम्पॉर्टेंट, 3 फैंस आर परचेज्ड एट ₹450 ईच, वन ऑफ देम इज सोल्ड एट 10% एट द लॉस ऑफ 10%, एट व्हाट प्राइस शुड द अदर टू बी सोल्ड सो एज टू गेन 20% ऑन द होल ट्रांजेक्शन। वेरी इजी, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा कंसेप्चुअली आप देखना इसे, सोल्यूशन, सपोज देर आर 3 फैंस, ठीक है, मैं ऐसा कर लेता हूँ, सपोज दिस इज फैन 1, दिस इज फैन 2 एंड दिस इज फैन 3, ओके। अच्छा, फैन 1 में क्या दिया है मुझे सभी की कॉस्ट प्राइस दी है बेटा, परचेज मतलब कॉस्ट प्राइस, फैन 1 की कॉस्ट प्राइस कितनी है, अगेन 450, इसकी भी 450, इसकी भी 450, मुझे सबकी सेम दी है। अच्छा, एक फैन को, मैं कोई सभी फैन ले सकता हूँ, एक फैन में मुझे कितने का लॉस हो रहा है, 10% का लॉस है, तो यहाँ पर इजिली आई कैन कैलकुलेट सेलिंग प्राइस, हाउ आई विल कैलकुलेट बेटा, SP इज अ फंक्शन ऑफ CP, 10% लॉस को हम लोग कैसे लिखते हैं डायरेक्टली 90, अच्छा दिस लॉजिक आई विल टेल यू लेटर ऑन, ठीक है, जब हम प्रॉफिट एंड लॉस अच्छे से करेंगे, ठीक है, अभी तो मैं डायरेक्टली फॉर्मूला यूज कर रहा हूँ। अच्छा, SP इज इक्वल टू CP, 100 माइनस L को मैंने डायरेक्टली 90 कर दिया अपॉन 100, व्हेन आई विल पुट वैल्यूज, SP इज इक्वल टू 450 इंटू 90 अपॉन 100, 20 से 20 कैंसिल,
एंड एस पी कितना जाएगा, 9 5 45 4 एंड 36 4 0 5 रुपीज़। ठीक है, तो उसने एक फ़ैन कितने का बेचा, 405 रुपीज़ का बेचा उसने एक फ़ैन। ठीक है, एक फ़ैन उसने 405 रुपीज़ का बेचा। वो कह रहा है कि ये जो रिमेनिंग दो फैंस हैं ये वो कितने के बेचेगा, दोनों दोनों। ठीक है, आपको व्हाट यू हैव टू फाइंड, यू हैव टू फाइंड दिस एस पी ऑफ टू फैंस, एस पी ऑफ टू फैंस। अच्छा, एस पी ऑफ टू फैंस कैसा आएगा, एस पी ऑफ टू फैंस आएगा एस पी ऑफ थ्री फैंस, थ्री फैंस माइनस एस पी ऑफ वन फैन, माइनस एस पी ऑफ वन फैन। अच्छा, वन फैन की एस पी तो आपको पता चल गई है, दैट इज़ 405 रुपीज़। ये थ्री फैंस के एस पी कैसे आएगी, इट्स अगेन वेरी ईजी। ठीक है, तो ये हमारी मेन इक्वेशन है, दिस इज़ आर मेन इक्वेशन। ठीक है, अब हमारा मेन एम क्या है, टू फाइंड द एस पी ऑफ, टू फाइंड द एस पी ऑफ थ्री फैंस। इट्स वेरी सिंपल बेटा, कैसे निकालेंगे, सी व्हाट इज गिवन टू मी, 20% होल प्रॉफिट मुझे दिया है, 20% होल प्रॉफिट। अच्छा, टोटल सी पी मुझे पता है, टोटल सी पी विल बी हाउ मच, ओके टोटल सी पी मुझे पता है, टोटल सी पी विल बी हाउ मच, टोटल सी पी विल बी नथिंग बट 450 into 3 एंड दैट विल बी हाउ मच, 15 carry 1 1350 rupees टोटल सी पी। अच्छा, मुझे प्रॉफिट कितना चाहिए, मुझे गेन कितना चाहिए, 20%। कैन आई फाइंड द टोटल एस पी, वेरी वेरी ईजी, टोटल एस पी इज नथिंग बट सी पी इन टू 20% गेन्स मीन्स 120/100, 2020 कैंसिल एंड हाउ मच, कैलकुलेट 1350 into 12, हाउ मच इट विल कम बेटा, इट विल कम 1620, ओके 1620, इसको आप सॉल्व कर सकते हो, 135 into 12, 135 into 10 विल बी 1350 एंड इन दिस 1350 यू हैव टू ऐड 270 more, सो इट विल बी 1620। ठीक है, ओके सो 1620 इज टोटल एस पी। नाउ यू व्हाट यू हैव टू फाइंड, यू हैव टू फाइंड एस पी ऑफ टू फैंस इन ऑर्डर टू गेट 20%। तो मुझे 1620 रुपीज़ ही मिलने चाहिए तभी तो मुझे 20% का प्रॉफिट होगा। अच्छा, 405 रुपीज़ तो मुझे मिल चुके हैं एक फैन से ना, मुझे टोटल 1620 कमाने हैं, आई हैव टू अर्न 1620 रुपीज़। तो मैं क्या करूँगा, जितना मैं कमा चुका हूँ अगर उतने में इससे माइनस कर दूँ तो मुझे रिमेनिंग कितने कमाने होंगे, दैट विल बी माई आंसर इन ऑर्डर टू गेन 20% प्रॉफिट। ठीक है, तो यहाँ से एस पी ऑफ टू फैंस कितना जाएगा, एस पी ऑफ टू फैंस विल बी नथिंग बट एस पी ऑफ थ्री फैंस कितना आ गया, टोटल 1620 माइनस 405 एंड माई आंसर विल बी 1215। ठीक है, सो दिस विल बी द एस पी ऑफ टू फैंस इन ऑर्डर टू गेट 20% प्रॉफिट। ओके, चलो लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, लेट्स डू क्वेश्चन नंबर 19। जेकब स्कोर 32% मार्क्स इन एन एग्जामिनेशन एंड फेल्ड बाई 12 marks। ओके, डेन स्कोर्ड 42% मार्क्स एंड गॉट 28 marks मोर देन द मिनिमम रिक्वायर्ड मार्क्स, यू हैव टू फाइंड द मैक्सिमम मार्क्स। परसेंटेज का क्वेश्चन है, वेरी सिंपल। अच्छा, तो क्या दिया है आपको, ठीक है, आपको दिया है, चलो देखते हैं जैकब के कितने मार्क्स आए, 32% मार्क्स उसके आए लेकिन कितने मार्क्स से फेल हो गया, 12 marks से। ठीक है, तो मैं पहले टोटल मार्क्स लेता हूँ, लेट द टोटल मार्क्स, वही मुझे निकालना है, लेट द टोटल मार्क्स बी एक्स, लेट द टोटल मार्क्स इज इक्वल टू एक्स। ठीक है, तो जैकब ने कितने मार्क्स गेन करे, 32%, 32% ऑफ एक्स, क्या मैं इसको लिख सकता हूँ, 32/100 into x, 32x/100, तो ये तो जैकब के मार्क्स थे लेकिन फेल्ड बाय 12 marks ना, तो 12 मार्क्स से फेल हो गया। अगर उसके 12 मार्क्स और आ जाते तो पास हो जाता ना, तो पासिंग मार्क्स क्या हो जाएंगे, पासिंग मार्क्स दैट विल बी नथिंग बट 32/100x+12 ना, क्योंकि 12 मार्क्स से फेल हो गया तो 12 मार्क्स और मिल जाते तो पास हो जाता। ठीक है, अच्छा डेन के केस में क्या दिया है, डेन के केस में, डेन के केस में डेन कह रहा है कि उसके 42% मार्क्स आए, तो 42% ऑफ एक्स, टोटल मार्क्स में से 42%, जिसको मैं लिख सकता हूँ 42/100 into x और 42x/100। ठीक है, लेकिन इसके 28 मार्क्स ज़्यादा आए हैं मिनिमम पासिंग मार्क्स से, तो अगर मैं 28 मार्क्स माइनस कर दूँ तो इसके भी पासिंग मार्क्स आ जाएंगे ना, तो इसके पासिंग मार्क्स कितना आ जाएंगे, दैट विल बी 42x/100
-28 ना, बस। अब पासिंग मार्क्स तो किसी भी एग्ज़ाम में सेम होते हैं, तो ये जो पासिंग मार्क्स हमने जैकब के केस में निकाले और ये डेंग के केस में, दोनों को इक्वेट कर दो, यू विल गेट योर आंसर, आपका एक्स आ जाएगा। और वही तो आपको निकालना है, एक्स ही तो क्या है आपका, टोटल मार्क्स हैं, तो इक्वेट करो इससे, इक्वेट पासिंग मार्क्स, इक्वेट पासिंग मार्क्स, ठीक है। इसको इक्वेट करते हैं, दिस विल बी 32x/100 +12 = 42x/100 -28, ओके। सो इट विल बी एक्स एक्स एक तरफ ले लेते हैं, 42x/100 -32x/100 = 12 + 28, दिस विल बी हाउ मच अपॉन 100, 42x - 32x विल बी 10x, दिस विल बी 10x = एंड हेयर इट विल कम 40, 1010 विल गेट कैंसिल, सो x विल बी हाउ मच 400 मार्क्स, x विल बी 400, देयरफॉर मैक्सिमम मार्क्स = 400, ठीक है, सिंपल, क्लियर। हमने कुछ नहीं करा, जैकब के पासिंग मार्क्स निकाले क्योंकि वो 12 नंबरों से फेल हुआ था, तो हमने उसको 12 नंबर दिए और हमने कहा कि ये पासिंग मार्क्स हैं, और डेन के 28 मार्क्स ज़्यादा थे तो वो हमने माइनस करे, पासिंग मार्क्स से 28 ज़्यादा थे तो वो हमने माइनस करे, और वहाँ से क्या आया हमारे पास, और वहाँ से हमारे पास पासिंग मार्क्स आए डेन के केस में, और दोनों को हमने इक्वेट करा, पासिंग मार्क्स तो सेम होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैथ्स में अगर 40 नंबर चाहिए आपको आउट ऑफ 100 पास होने के लिए, तो 40 तो सबके लिए सेम होगा पासिंग मार्क्स, ठीक है। चलो लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, द क्वेश्चन नंबर 20 इज दैट यू हैव टू राइट द फॉलोइंग डेटा इन असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। वो डेटा आपको दिया नहीं, इसको मैं लिख लेता हूँ, आपने असेंडिंग ऑर्डर लिखना है, असेंडिंग ऑर्डर मतलब छोटे से बड़े, ठीक है, छोटे से बड़े आपने क्रम में उनको लगाना है इन नंबर्स को, ठीक है। ऐसा दिया है 3√2, √8, √50, √4, √3, ठीक है। अच्छा, हम रूट का कंसेप्ट तो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, बहुत इजी है। आप देखो इसमें रिप्रेजेंटेशन अलग अलग है बेटा, कुछ नंबर्स रूट में है कुछ नंबर नहीं है, इसलिए आपने बड़ा डिफिकल्ट है देखकर बताना कि कौन सा छोटा नंबर है कौन सा बड़ा है। लेकिन अगर मैं सबको रूट के अंदर लिख दूँ कितना ईजी जाएगा, देखो बेटा रूट के अंदर। अच्छा, आपको पता ना 3 कब आया होगा रूट से बाहर, जब 3 का पेयर अंदर होगा, तो उसको मैं ऐसा पेयर अंदर लिख लेता हूँ, तो मैं ऐसे लिख लेता हूँ उसको 2 × 3 × 3, आ रहा है समझे। रूट के अंदर 8 तो पहले से है, 2 बाहर है तो 2 पेयर में होगा, तो 2 बाहर है, ऐसे अंदर लिख लेता हूँ। अच्छा, रूट 50 तो मुझे दिया ही है। अच्छा, 4 रूट के अंदर पेयर में होगा, 4 × 4 देख तो 4 बाहर आया, और 4√3 को मैं ऐसे लिखता हूँ, रूट के अंदर 3 तो ऑलरेडी है और 4 जरूर पेयर में होगा, तो 4 बाहर आया होगा सिर्फ। अच्छा, ये कितना जाएगा, √18, कॉमा दिस विल बी हाउ मच, √52, दिस विल बी √50, दिस विल बी √16, दिस विल बी √48, बस। अब तो बहुत इजी है, अब तो आप बता सकते हो इजली असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में छोटे से बड़ा। तो सबसे छोटा कौन सा है बेटा, सबसे छोटा ये है सबसे पहले, ठीक है, √16 सबसे छोटा है। अब तो आप नॉर्मली देखो, फिर उससे बड़ा ये है, फिर उससे बड़ा ये है, फिर उससे बड़ा ये है, और सबसे बड़ा ये है √50, ठीक है। तो इसको कैसे अरेंज करूंगा मैं, अब आपको ओरिजिनल नंबर्स लिखने, तो 1 लिखूंगा मैं पहले इसको √16, तो सबसे छोटा कौन सा है, 4 सबसे छोटा है, असेंडिंग ऑर्डर में लिख रहा हूँ, ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है, जो ओरिजिनल डेटा है वही लिख रहा हूँ 4 कॉमा, फिर उसके बाद 2 हमने इस पहले वाले को दिया वो कितना था 3√2। अच्छा, 3 नंबर मिला √32 को जो 2√8 है, 4 नंबर किसको मिला लास्ट वाले को 4√3, एंड लास्ट में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है √50। सो वी हैव अरेंज्ड दिस नंबर इन असेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। तो सभी को एक फॉर्मेट में लिखोगे बेटा, सो इट विल बी वेरी इजी फॉर यू, ठीक है। सो वी हैव डन 20 क्वेश्चंस ना, 5 मार्क्स के थे, तो बहुत इजी है बेटा आपके लिए 100 मार्क्स लाना इनिशियली विद इन आप कह सकते हो 45 मिनट्स, ठीक है, क्योंकि टाइम कंस्ट्रेंट इज देयर, 1.5 आवर इज देयर, ठीक है। अब हम पार्ट बी करते हैं, ठीक है बेटा।